मुझे अकेले में मिस्टर स्ट्रेन से बात करनी है। मेरे हाथ। तुम्हारे हाथों से कोई फर्क नहीं। कैसे मेरे हाथों से कोई फर्क नहीं पड़ सकता? मास्टर हमीर, तुम नदी को काबू नहीं कर सकते। तुम्हें उसके बहाव के आगे झुकना होगा, उसकी ताकत को अपना बनाना होगा। अपने घमंड को त्याग दो और तुम्हारी ताकत और बुलंद हो जाएगी। आओ मेरे साथ। इस तापमान में इंसान सिर्फ 30 मिनट तक ही रह सकता है, उसके बाद सारा शरीर बेजान हो जाता है। वाह! और हो सकता है तुम 2 मिनट में ही होश खो बैठो। क्या? समर्पण स्टीवन। नहीं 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 नहीं, नहीं। मेरे ख्याल से उसे